जय हिंद दोस्तों। मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे हिंदी टाइपिंग के बारे में। तो इसका पहला पार्ट मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, तो इस वीडियो को देखने से पहले आप उस वीडियो को जरूर देखें। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो स्क्रीन में आपको दिख रहा है, तो मैंने पिछले वीडियो में यही बताया था। तो इसका हूबहू आपको A4 साइज में बनाना है और अपने सोने की जगह में एक, और जहाँ आप स्टडी करते हैं यानी आप जहाँ टाइपिंग करते हैं वहाँ एक आपको चिपका देना है। तो उससे क्या होगा, आपको धीरे धीरे ये सब चीज याद होगा। आप याद रटने का भी कोशिश कीजिए। तो रटने के बाद क्या होगा, तो आपको धीरे धीरे इसके अंदर पता चलेगा। देखिए ई के अंदर में क्या कौन सा की है, आर के अंदर में की, इसका आपको पता चलेगा। देखिए मैंने फिर से एक बात फिर से मैं दोबारा बता रहा हूँ कि जितने भी नीचे में जितने भी वर्ण दिख रहे हैं आपको, उसको वो विदाउट शिफ्ट यूज होंगे, यानी आप उसके लिए आपको शिफ्ट दबाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ऊपर के जितने भी वर्ण दिख रहे हैं उसमें आपको शिफ्ट दबाने की जरूरत होगी। जब आपको ये लगभग थोड़ा बहुत आपको दिमाग में रह जाता है, याद हो जाता है, तो उसके बाद आप क्या करेंगे, देखिए हूबहू लिखना है। कैसे यहाँ ए है तो ए लिखना है, एस होगा तो एस लिखना है। तो आप बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो ये किए नहीं होंगे, मगर बहुत कोई किए भी होंगे। जो नहीं किए हैं तो उसके लिए मैं कहता हूँ कि आप लोग क्या किए होंगे, तब 4-10 यूट्यूबर का जाकर कटअप देखे होंगे। जो सबसे कम बताया होगा तो उसको कमेंट किए होंगे, यार मेरा इतना नंबर आ रहा है, कोई यहाँ मुझे ये नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल जाएगा। देखिए आपके नंबर कितने भी आ रहे हैं, बट आपको क्या करना है कि आपको हिंदी टाइपिंग सीखना है। इससे आपकी जॉब सिक्योर होगी। ठीक है, आपको भी पोस्ट आपको मिलते हैं, हिंदी टाइपिंग वाला भी पोस्ट मिलता है, तो वो बिहार में खराब नहीं होता है। और किसी भी पोस्ट के लिए हिंदी टाइपिंग में अगर आपको कहीं भी जॉब लगता है तो हिंदी टाइपिंग आपको वहाँ करना ही पड़ेगा। आपको हमेशा काम देगा हिंदी टाइपिंग। तो शायद मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको हिंदी टाइपिंग करने के लिए सिखाऊंगा बहुत ही कम समय में। अगर आप ये सब पूरा याद कर लेते हैं तो आपको क्या करना है कि सिंपल से जाके MS ऑफिस खोलना है। तो MS ऑफिस में जाके देखिए, MS ऑफिस जैसे आप खोले हैं तो यहाँ पर ऑप्शन आता है। देखिए जहाँ मेरा कर्सर गया हुआ है वहाँ ऑप्शन जो होता है, आप वहां से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ लिखा हुआ है ना फॉन्ट, तो फॉन्ट चेंज करने के लिए देखिए बहुत सारे लैपटॉप में क्या होगा, क्या कृतिदेव 10 नहीं होगा जिसमें जिसमें हमारा टाइपिंग लिया जाएगा, तो वो कृतिदेव 10 ही होगा, ये कंफर्म है। देखिए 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 मेरे में यहाँ पर दूसरे नाम से है, बट ये यहाँ पर 10 लिखा हुआ है तो ये कृतिदेव 10 ही है। अगर आप में नहीं है तो आप एक काम कीजिएगा, इंटरनेट कैफे में जाके वो ये फॉन्ट डलवा लीजिएगा। उसके बाद आराम से घर आके हम हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं। तो उसका हिंदी टाइपिंग कैसे करना है, तो आप लोग डेस्कटॉप के बगल में या लैपटॉप के बगल में जो लिखे हुए हैं चार्ट को, उसको लिख देना है। और सिंपल सा 2 अक्षर, 2 वर्णों का एक शब्द बनाना है, जैसे कोमोकाम। ठीक है, देखिए जैसे आप पहली बार उसी शब्द को लिखेंगे किसी पेज में, और आप जब स्पेस डालते हैं तो वो शिफ्ट वाला यूज हो जाता है, नीचे जो शिफ्ट करके उसको एक बार आपको डिलीट करना है, फिर दोबारा करना है कोमोकाम। ठीक है, मोनोमन। ठीक है, सॉरी मालूम हो गया क्या, मोर सॉरी कोलोपाल। ठीक है, देखिए ऐसे आपको उसको उस पेज को एज इट इज देख के करना है, क्योंकि आपको पता हो कि वाई किधर होता है। देखिएगा उस चीज में वाई को जरा सा डार्क अक्षर में लिखिएगा, क्योंकि देखिए वाई में होता है गुलाब। तो आप उस चीज को देख के, बिना देखे, कीबोर्ड को बिना देखे प्रैक्टिस कीजिएगा। उससे क्या होगा, आपको धीरे धीरे कुछ याद हो जाएगा। जैसे आप धीरे धीरे कैसे आ का लाल हो गया, वो आ का, ऐसे धीरे आपको आप कभी कभी आप 3 अक्षर ऐसे भी वर्ण आकार मात्रा आप यूज कर सकते हैं, इसमें कोई गलत चीज नहीं है। धीरे धीरे आप 1-2 घंटा या 3 घंटा रोज अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो विदाउट शिफ्ट वाला जितना भी विदाउट शिफ्ट है, तो उसको लगभग आपको 1 सप्ताह के अंदर सभी याद हो जाएंगे कि इस की के अंदर में क्या है नहीं है। ओके, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज की वीडियो में मतलब इतना ही मैं बताऊंगा, इससे ज्यादा नहीं बताऊंगा। और एक बात और, हाँ, आप 2 तारीख को जो भी वीडियो देख रहे हैं वो 2 तारीख को जरूर आयोग पहुंचे और वहां जाके हमको अपने हक की लड़ाई लड़नी है। यानी जो सेटिंग करना चाह रहा है आयोग, उसको उसके मंसूबों में कामयाब नहीं होने देना है। तो मिलते हैं 2 तारीख को आयोग में। हो सकेगा तो मैं भी आने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं भी घर बहुत दिन से नहीं गया हूँ, एग्जाम में गया हूँ। तो अगर मुझे छुट्टी यहाँ से मिल जाती है तो मैं जरूर आने की कोशिश करूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और हाँ, जिसने जिसने वो चार्ट बनाया तो वो स्पेशली कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।